बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, मेरा नाम है आतिफ शहजादा, आप देख रहे हो जानीबेस्ट। दोस्तों आज की वीडियो की लोकेशन गांव फतेहवाला नौशहरा रोड गुजरांवाला से अजमल जट भाई का नाम है जनाब। उनके पास 4 खूबसूरत भैंसें हैं। पहले नंबर की जो भैंस आप देख रहे हो मुंह से 4 दांत है जनाब, फर्स्ट टाइमर सूई हुई है। और जो इसके पास अभी बोला है दोस्तों वो 6 किलो दोनों टाइमों का आप आकर चुवाई करके पूरा कर सकते हैं। माशाल्लाह भैंस बड़ी खूबसूरत है, आप देख सकते हो। खिला बहुत ही अच्छा है, बिल्कुल जनाब फ्रेश भैंस है, कोई हड्डियाँ नहीं निकली हुई, बड़ी अच्छी संभाली हुई भाई ने जनाब। इसकी जो डिमांड कर रहे हैं वो 2,30,000 रुपये है। किसी मेरे भाई दोस्त को पसंद आए तो रब्ता कर सकता है। पहलन जोटी मुँह से 4 दांत। चलते हैं दोस्तों अपने दूसरे नंबर के जानवर की तरफ जनाब। यह हमारी दूसरे नंबर की भैंस जनाब, कट्टा इसके नीचे है, 6 दिन की सूई है दोस्तों। और दोनों टाइमों का जो इस वक्त इसके पास दूध है वो 8 किलो कर रही है। आप आकर जनाब चुवाई करके तसल्ली कर सकते हैं। 8 लीटर इसके पास दूध इस वक्त मौजूद है। 6 दांत है मुंह से और 6 दिन की सूई हुई है। कट्टा इसके नीचे है दोस्तों। इसकी जो डिमांड है 2,25,000 रुपये है। कोई मेरा भाई दोस्त पसंद करे तो अजमल जट भाई का नाम है, नंबर नीचे आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहा है जनाब। तो गुजरांवाला की लोकेशन है, आप रब्ता करके ख़रीद सकते हैं। जो भाई वहाँ के हैं वो रब्ता कर लें तो उनको जनाब किराया भी कम पड़ेगा। और माशाल्लाह बड़ी खूबसूरत जानवर लाते हैं और इनकी प्राइस बड़ी मुनासिब होती है जनाब। 2,10,000, 2,20,000, 2,30,000 रुपये। तो माशाल्लाह बड़े ही प्यारे जानवर इनके पास होते हैं। किसी मेरे भाई दोस्त को पसंद आए तो आप जाकर चुवाई करके तसल्ली करके जानवर को ख़रीद सकते हैं जनाब। आप जाएं वहाँ पर रहें 1-2 दिन, बेशक आपने रुकना हो तो आप स्टे करें और जानवर को अच्छी तरह से पास करें, तसल्ली कर लें, उसके बाद ख़रीदें। यह था दूसरे नंबर का जानवर 2,25,000। चलते हैं दोस्तों अपने तीसरे नंबर के जानवर की तरफ। दोस्तों ये जो भैंस आप मेरे सामने देख रहे हो ये सेकंड टाइमर है और 10 दिन की सूई हुई है। कट्टा इसने दिया था दोस्तों बच्चा, यानी कि इसका मर गया है, उसके नीचे नहीं है फ़िलहाल, ये बाड़े पे ही है। और 10 किलो दोनों टाइमों का दूध कर रही है। सारी के नीचे से 10 किलो दूध है। कोई भाई दोस्त लेना चाहे तो रब्ता कर सकता है। दूसरे बारे में सूई हुई है दोस्तों। इसकी जो प्राइस है 2,10,000 रुपये है। कोई भाई दोस्त पसंद करे तो आके जनाब चुवाई करके तसल्ली कर सकता है। 10 दिन की सूई है, बच्चा इसका मर गया जनाब दूसरे बारे में, और 10 किलो इसके पास पक्का दूध है। आप आएँ चुवाई करके तसल्ली कर लें। खिला काफ़ी अच्छा है और रंग भी अच्छा है, कद बड़ा प्यारा है इसके पास जनाब। यह था तीसरे नंबर का खूबसूरत जानवर 2,10,000 रुपये। पुट्ठा देखे बड़ा खूबसूरत। कोई भाई दोस्त पसंद करे रब्ता कर सकता है जनाब। चलते हैं अपने आखिरी जानवर की तरफ। दोस्तों ये जो भैंस देख रहे हो ये फर्स्ट टाइमर है, 2 दांत मुँह से और कट्टी इसके नीचे है। दोनों टाइमों का इसके पास जो दूध है दोस्तों 11 लीटर है। 11 किलो दूध आप आकर चुवाई करके पूरा कर सकते हैं जनाब। 2 दांत और कट्टी नीचे है, फर्स्ट टाइमर। बड़ी माशाल्लाह खूबसूरत भैंस, झोटी के हैं, बड़ी खूबसूरत। इसकी डिमांड 2,20,000 रुपये है। कीमतें बहुत ही मुनासिब है। कोई भाई दोस्त ख़रीदना चाहे नंबर नीचे स्क्रीन पर है, लोकेशन गुजरांवाला की, आप जाकर तसल्ली करके जानवर को ख़रीद सकते हैं। 4 खूबसूरत भैंस इस वीडियो में थी। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट्स पे अपनी राय का इज़हार ज़रूर करें। और जो दोस्त जब भाई चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं सब्सक्राइब करके बेल के बटन को ज़रूर दबाएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। मैं हूँ आतिफ शहजादा, आप देख रहे हो जानी बेस्ट। दुआ में याद रखिए, अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिए, खुश रहिए। अल्लाह हाफिज़।